मलकापूर केमिस्ट अँड ड्रगिस्ट असोसिएशनतर्फे मतदान टक्केवारी वाढवण्यासाठी प्रामाणिक प्रयत्न पहा सावजी न्यूज टीव्हीवर सध्या सर्वत्र लोकसभा निवडणुकीचे वारे सुरू आहे राबेर मतदारसंघाचे मतदान तेरा मे दोन हजार चोवीस रोजी असून या मतदानात सर्व जनतेने सहभागी होऊन मतदानाची टक्केवारी वाढावी या निर्मळ हेतूने मलकापूर येथील सर्व मेडिकल दुकानदारांनी एकत्र येऊन जनजागृती अभियान राबवण्यात आले मलकापूर येथील महेश भवनमध्ये झालेल्या या छोटेखानी कार्यक्रमात मलकापूर ग्रामीण पोलीस स्टेशनचे पी आय संदीप काळे हे अध्यक्षस्थानी तर मलकापूर महसूलमधील नायब तहसीलदार उगलेसर तसेच प्रकाश पारख हे कार्यक्रमाचे प्रमुख पाहुणे म्हणून लाभले मलकापूर शहरातील पत्रकार मंडळी डॉक्टर्स व्यापारी वकील माजी सैनिक सामाजिक कार्यकर्ते व महत्वाचे म्हणजे ज्यांना पहिल्यांदाच मतदान करायचे आहे असा युवा वर्ग इत्यादी सर्व मंडळी एकत्र येऊन मलकापूर केमिस्ट अँड ड्रगिस्ट असोसिएशन काढलेल्या पोस्टरचे सर्वांनी विमोचन केले आपल्या मार्गदर्शनात सर्वांनी मतदानाची टक्केवारी वाढणे कशी गरजेची आहे व त्याकरता कसे प्रयत्न हवेत याबद्दल मार्गदर्शन केले मलकापूर केमिस्ट असोसिएशनचे अध्यक्ष गोपाल मालपाणी यांनी सूत्रसंचलन केले मला वाटतं आपण लोकशाहीतल्या

व्होटिंग मतदान कंपल्सरी केलं पाहिजे जे करणार नाही त्यांच्यासाठी काही ना काही त्यांचे अधिकार कमी पाहिजे तर मला असं वाटतं की त्या मतदान प्रक्रियेला उपयोग असेल किंवा आपण भारतीय खाद्य आहोत तर मतदान व्होटिंग केल्या और जो को सबसे चैवल ना कि एक अस्से एक अस्से बोल कामों का लोग हैं अरे क्या बोला है खाओ गारापोंट जिंदा मतदान करो और अपनी मांझी आपकी सुझावन होती मतलब कि ये आपके ओम तेरा वही को आपके हमीर पर निशान लगा कर आइए उसके बाद ही आपको अधिकार तो आपको होगा हमारे भी बड़ी खुशी की बात है कि इस जो हमारे साथ है मैं उनको आमंत्रित करता हूँ मन में आकांक्षित जो कि करने जा रहे जीवन का पहला मतदान जीवन का पहला मतदान मैं आमंत्रित करता हूँ प्रथम तो अवसर को जीवन का पहला, पहला और ऐसा ऐसे सामाजिक कार्यक्रम में नापणी जी राठी ये लोगों को जानता हूँ बहुत उत्सव लोग हैं लेकिन राष्ट्रप्रिय कार्यक्रम में इसमें उन्होंने एक अच्छा कार्यक्रम आयोजित किया इसके लिए मैं उनका अभिनंदन करता हूँ और साथ में उनकी जो भावना है कि सब लोग वोटिंग में भाग ले तो मैं सभी से यही निवेदन करूँगा कि अपने करीबी लोग जो वोटिंग के बारे में निडिफाई रहते हैं उनको प्रेरित करें और वोटिंग का परसेंटेज ज़्यादा से ज़्यादा कराएँ यही है कि के मैं आज सबसे निवेदन करता हूँ ये बहुत खुशी का दिन है मगर खुशी कब मिलेगी जब हम तेरह तारीख को सौ परसेंट मतदान करेंगे और दूसरी ¡Gracias! इसलिए मैं आपको प्रेम से विनती करता हूँ कि तेरा तारीख को पूरा मतदान करो और यही मेरी विनती है मेरे से कुछ देश के विकास के लिए लेकर अपनी दलील बयान लोगों की जनरल प्रॉब्लम हो सकती है लेकिन अगर पचास परसेंट रहे तो कहीं ना कहीं हम सचमुच कम कर रहे हैं या फिर हमारी उदास उदासीनता है और मैं कहूँगा सिर्फ कर्तव्य 그, 음, 음, 김 음. 음. <saud> ने हमको सिखाया है सर्वप्रथम राष्ट्र तो हम इस भारत माता के सुपुत्र तो कहो सुपुत्री तो कहो नागरिक कहो तो हमारा भारत का सर्व जाति धर्म और जो भी हमारे शास्त्र है ग्रंथ है उसके अंदर दान को महत्व है लेने को महत्व नहीं है देने को महत्व है और हम मतदान करते हैं और आज बना ये है कि जितने सुशिक्षित लोग हैं साक्षर लोग हैं

आज अगर हम अपनी चॉइस नहीं बताएंगे तो कल हमको तो दूसरों की चॉइस हमेशा के लिए एक्सेप्ट करना होगा कर। इसलिए बेटर है कि आज हम अपनी चॉइस से अपने पसंद की सरकार जोड़ें और अपने देश का भविष्य सुरक्षित बनाए जय विद्यादान रक्तदान क्या सदस्य मतदान सुधा सपात्री पड़ाला पाइजे एक दिवस देशाटी सशक्त राष्ट्राटी एंड शाहीने आपल्याला अधिकार दिलेला आहे मतदानाचा तो जर का आपण आज बजावला नाही तर काही दिवसानंतर आपल्याला हुकुमशाहीमध्ये राहावं लागणार आहे त्यामुळे मतदान करणे हे आपले कर्तव्य तर आहेच पण हक्क पण